न्यूजीलैंड के एक छोटे से गांव में डैनियल नाम का एक इंसान रहता था। एक दिन वो जब सो के उठा तो उसके कान से अजीब आवाज आ रही थी। तो जब डॉक्टर ने उसका चेकअप किया तो उसे कुछ समझ नहीं आया। उसने कुछ दवाइयां दी और उस आदमी को घर भेज दिया, लेकिन दवाइयों का उसके कानों पर कोई असर नहीं हो रहा था। तो वो फिर डॉक्टर के पास आया और उसने बोला कि मेरे कानों से आवाजें अभी भी आ रही हैं। तो इस बार डॉक्टर ने उस आदमी के कानों में माइक्रो कैमरा डाला और डॉक्टर को जो दिखा उसे देख के सबके होश उड़ गए। उस आदमी के कानों से 8 पैरों वाली मधुमक्खी निकली जो उसके कानों में रेंग रेंग के उसे परेशान कर रही थी। कहीं ये बंदा मुंह के बजाय कानों से तो शहद नहीं खा रहा था? क्या आपके कानों में कभी भी कोई कीड़ा घुसा है? कमेंट करके बताइए।